ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة الله رب العزة کی تعریف و توصیف اور امام الانبیاء سید الاولین والآخرین امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام کے بعد معلوم ہو کہ ہم اور آپ جس دین کے ماننے والے ہیں دین اسلام یہ دین ہمیں اس بات کی ہدایت دیتا ہے کہ جس معاشرے اور سماج میں ہم رہیں وہ سماج اور معاشرہ پاکیزہ ہو، پاک دامنی کی زندگی بسر کریں، عفت معابی اور خوش خلقی بہترین اخلاق کا نمونہ بن کر کے رہیں، فحاشیوں سے، منکرات سے، بد مزاجی سے، بدگوئی سے اور بد تہذیبی سے دور رہیں۔ وہ لوگ جو معاشرے اور سماج میں فحاشیاں پھیلاتے ہیں، منکرات کو رواج دیتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ انسانی سماج اخلاقی انارکی کا شکار ہو جائے، بے حیائی بے شرمی عام ہو جائے، ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی سورہ نور میں فرمایا کہ وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ فحاشی عام ہو جائے، کن میں؟ مومنوں میں، مسلمانوں میں۔ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، مومنوں میں، مسلمانوں میں جو فحاشی کرنا عام کرنا چاہتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے۔ واللہ یعلم انتم لا تعلمون، اللہ فرماتے ہیں اللہ جانتے ہیں تم نہیں جانتے۔ یہ آیت کریمہ دیکھیے، اس آیت کریمہ پر غور کیجئے، اللہ فرماتے کیا ہے؟ ان الذین یحبون، بے شک وہ لوگ جو چاہتے ہیں، جو یہ خواہش رکھتے ہیں، کیا؟ ان تشیع الفاحشہ، کہ فحاشی عام ہو جائے مومنوں میں۔ محض خواہش کرنے سے، محض ارادہ کرنے سے اللہ نے کیا عذاب سنایا؟ فرمایا دنیا آخرت میں ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اور وہ جو باقاعدہ طور پر اعلان فحاشی کرے، اس کو رواج دے، اس کی نشر و اشاعت کرے، اس کا کیا حال ہوگا؟ یقیناً سوچ کر کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور ہو جانا چاہیے۔ حیا، شرم، یہ ایک مومن کا زیور ہے، حیا یہ ایمان کی علامت ہے، ایمان کی ایک شاخ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحیا شعبۃ من الایمان، ایمان کی ایک شاخ۔ حدیث میں آپ فرماتے ہیں کہ ایمان کی 70 یا 60 سے زیادہ شاخیں ہیں، اور اسی حدیث میں فرماتے ہیں حیا بھی ایمان کا ایک حصہ ہے، ایک شاخ ہے۔ حضرت عبداللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے، متفق علیہ روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک انصاری صحابی کے پاس سے ہوا، مر علی رجل من الانصار وہ یعید و اخاہ فی الحیاء، اور وہ اپنے بھائی کو حیا کے تعلق سے نصیحت دے رہا تھا کہ بڑے شرمیلے ہو، بہت شرم کرتے ہو، بڑے حیادار ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعو، چھوڑو اس کو،
यानी हयादार है अगर ये, शर्मीला है अगर ये, तो अच्छी बात है, तुम इस पर उसको नसीहत क्यों कर रहे हो, उसको डांट क्यों रहे हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया दउ फइन्नल हया मिनल ईमान, ईमान से है। तो हमारी एक पहचान क्या है, हया भी है। ईमान की एक अलामत क्या है, हया भी है। और इसी तरह से वो भी मुत्तफ़क अलैह रवायत है, हजरत इमरान रज़ी अल्लाह तआला उस हदीस के रावी हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल हया ला याती इल्ला बिल खैर, हया से खैर ही आता है और कुछ नहीं, हया में खैर है, हया ईमान है। एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सही मुस्लिम की रवायत में अल हया खैरुन कुल्लु, पूरे का पूरा खैर क्या है, हया है। ये हया इसकी बड़ी ताकीद है, शर्म करना ये ईमान की अलामत भी है, मोमिन की पहचान भी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हयादार जो इंसान हो जाता है वो ईमान की मेराज को पहुंच जाता है। तो अल्लाह के नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया के ताल्लुक से बड़ी ताकीदी नसीहत फरमाई है। आज हम देखते हैं मुस्लिम मुआशरे और समाज का हाल इंतहाई बुरा है, बेहयाई आम है, फोहाशी आम है, बेराहरवी, बदखुल्की, बदमिजाजी, अखलाकी अनारकी आम है। और बहुत से लोग तो मुसलमान होते हुए भी खुद इसमें लतपत हैं, और इनकी ख्वाहिश भी होती है कि इसी तरह से जिंदगी बसर होती रहे, चलती रहे। आज 12 फरवरी है, दो दिन के बाद 14 फरवरी की तारीख आने वाली है, जिसको यौम मोहब्बत का नाम दिया गया है, यौम आशिका कहा जाता है। इंसाइक्लोपीडिया में जो उसकी तारीफ है यौम मोहब्बत के नाम से, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ बर्नेटिका में यौम मोहब्बत, यौम इश्क, यौम आशिका, कई रिवायात हैं, कई कहानियां हैं इसके पीछे। उसमें से कहानी यह भी बयान की जाती है, ये तीसरी सदी ईस्वी की बात है कि वैलेंटाइन नाम का एक राहिब था। राहिबों का मामला यह होता है कि वो और जो औरतें होती हैं नन, जिनको कहा जाता है राहिबाएं, शादी नहीं करते, ये गैर शादी शुदा ये जिंदगी कनीसा में बसर करते हैं, एक दूसरे के करीब भी नहीं जाते। लेकिन ये शख्स एक राहिबा पे, एक नन पे आशिक हो गया, और एक दिन उसने एक ख्वाब बयान किया अपना, अपनी माशूका से, और कहा मैंने ख्वाब ये देखा है कि 14 फरवरी को अगर हम लोग मिल जाएं, मिलाप हो जाए, नहीं जिसे कहते हैं गैर फितरी मिलाप, यानी मियां बीवी तो है नहीं, वो जाहिर ज़िनाकारी, तो कोई गुनाह नहीं पड़ेगा इस पे। और दोनों इस तरह से बेहयाई अपना ली, मालूम हुआ उसको सजा दी गई, उसका कत्ल हुआ, कुछ लोग उसके हामी हो गए, और उन्होंने उस दिन को 14 फरवरी को बाकायदा यौम मोहब्बत के नाम पे मनाना शुरू कर दिया। एक रिवायत है कि रोमन में एक देवी थी, उसके नाम पे ये दिन मनाया जाता था, रोमन से ईसाइयों ने लिया, वो बुतपरस्त थे, उनसे ईसाइयों ने लिया। और इत्तेफाक से बरतानिया में एक शख्स था, उसका नाम वैलेंटाइन था, तो उसकी तरफ ये दिन मंसूब कर दिया गया। ये सारी चीजें जो आज मौजूद हैं तारीख के हवाले से, क्या सच है क्या झूठ है, लेकिन इतना तो जरूर है कि यह दिन जो मनाया जा रहा है यह इस्लामी दिन कतान नहीं है। हमारी दो ईदें सिर्फ अल्लाह के नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, ईद उल फित्र और ईद उल अधा, सभी जानते हैं। उसके अलावा जश्न का कोई दिन, खुशी का कोई दिन हमारे लिए नहीं है कि जिस दिन बाकायदा तौर पर हम ये कहें कि दीन ने, इस्लाम ने यह दिन मनाने की इजाजत दी है। तो आज फोहाशी का हाल इस हवाले से, 14 फरवरी के हवाले से, यूरोप के बाद ममालिक में तो बाकायदा 14 फरवरी को बहुत से वो लोग जो हम जिस परस्त होते हैं, मादर पितर आजाद होते हैं लिबास से, और जिनसे उनको इश्क होता है, जिनसे उनको मोहब्बत होती है, बाकायदा उनका नाम अपने आजाए मखसूसा पे लिख करके और चलते हैं। अलमा वल हफीज, बेहयाई की इंतहा है, बेशर्मी की इंतहा है। अगर कोई मुसलमान ये दिन मनाता है तो जाहिर सी बात है ये दिन
उनकी पैरवी में मना रहा है। और अल्लाह के नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम, जो किसी कौम की मुशाबहत इख्तियार करे तो उसी कौम से है, उन्हीं में से है। मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम, उन्हीं में से है। और बहकी की एक रिवायत में हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कौल मौजूद है, वो फरमाते हैं इज्तनिबू अदा अल्लाह फी ईदिहिम, और फिर रिवायत फी आयादिहिम, बचो अपने आप को बचाओ अल्लाह के दुश्मनों से, उनकी जो ईदें होती हैं उसमें जो कुछ वो हरकतें करते हैं उनसे अपने आप को बचाओ। तो ये जो जश्न का दिन है, जो त्यौहार मनाया जा रहा है बाकायदा तौर पर, योम इश्क या योम आशिका या योम मोहब्बत के नाम पे जो दिन मनाया जा रहा है, गैर इस्लामी तो है ही, गैर दीनी तो है ही, साथ साथ इससे फहाशी को फरोग मिलता है, बेहयाई को फरोग मिलता है, फहाशी आम होती है, उसकी नशर इशात होती है। हजरत अनस मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत है, और वो इब्न माजा में रिवायत मौजूद है, तिर्मिजी में भी, इमाम तिर्मिजी ने इसको हसन करीब फरमाया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा कान अल फहशु फी शैइन इल्ला शानहु वमा कान अल हयाउ फी शैइन इल्ला शानहु, बेहयाई किसी चीज में पाई जाए तो उसे वो चीज, वो बेहयाई दागदार कर देती है। बेहयाई किसी चीज में जब पाई जाए तो बेहयाई उस चीज को क्या कर देती है, दागदार कर देती है। और अगर हया, शर्म और हया किसी चीज में हो तो उसे वो खूबसूरत बना देती है, हया से खूबसूरती आती है। और इसीलिए हम देखते हैं कि वो लोग जो बेहयाई आम करते फिरते हैं, फुहाशी आम करते फिरते हैं, फुहाशियों में मुबतला है, अखलाकी अनार की मुबतला है, उनका चेहरा देखिए, ऐसा लगता है कि 10 जूते पड़े हुए उनके चेहरों पर, कोई रौनक नहीं है, काले गोरे से कतई नजर, चेहरे से पता चलता है कि 12 बज रहे इसके चेहरे पर। ये अभी ताबा खाने से आ रहा है, अभी ये शराब खाने से आ रहा है, अभी ये रक्स सुरूर की महफिलों से आ रहा है, और अभी ये सिनेमा हॉल से आ रहा है, देख करके पता चलता है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत तो फरमाते हैं कि वो लोग जो फहाशियों को आम करते हैं दुनिया में भी और आखिरत में भी, यानी चाहते हैं अगर आम हो जाए तो अदाब, और अगर करते हैं तो क्या हाल होगा। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत हमें हमेशा पेश नजर रखनी चाहिए। सही मुस्लिम की रिवायत है, हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हदीस है, आज हम बेहयाई को देखते हैं तो ये सोच करके खामोश हो जाते हैं कि जो मुब्तला है वही भुगतेगा। नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हजरत अबू खुदरी रावी हदीस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरअ मिनकुम मुनकर फलयुग़य्यिरहु बियदिह, जो तुम में से कोई शख्स मुनकर काम, मुनकर बात होता हुआ देखे तो उसे चाहिए कि वो अपने हाथ से रोके। फ़इन लम यस्तदी फ़बिलिसानी, अगर हाथ से नहीं रोक सकता है तो जुबान से उस बुराई को, उस फहाशी को, उस अखलाकी अनारकी को, उस गलत काम को, गलत बात को गलत कहे, उसकी नकीर जुबान से करे कि ये गलत है। और अगर इसकी भी ताकत नहीं है तो आपने फरमाया फ़बिलिसान फ़बिकल्बिही, तो अपनी अपने दिल में उसको बुरा समझे, दिल में। और आप फरमा दो दारिका अदफुल ईमान, और ईमान का कमतरीन दर्जा है, दिल में बुराई को बुरा महसूस करना, दिल में फुहाशी को बुरा महसूस करना, यह ईमान का कमतरीन दर्जा है। अब वो लोग जो बुराई को बुरा ही नहीं समझते, बुराई ख्याल ही नहीं करते, तो ईमान के किस दर्जे में है, सोचने की बात है, ईमान के किस दर्जे में। आप तो फरमाते हैं बुराई को दिल में बुरा महसूस करना ये ईमान का कमतरीन दर्जा है, यानी इससे नीचे कोई ईमान, फिर ईमान का कोई दर्जा नहीं है। ईमान के दर्जात है ना, ईमान की 70 या 60 से ज्यादा शाखाएं हैं ना, और ईमान घटता बढ़ता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह बाकायदा किताब और ईमान में बाप बांधा है, बाबुन अल ईमान यज़ीद व यनकुस, बयान इस बात का कि ईमान बढ़ता है और घटता है। कुरान मजीद का आयात की आयात का जिक्र फरमाया, अहदीस नकल करके लाए, घटता किससे है, मुआसी से, बढ़ता किससे है, अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत से, यज़ीदु बित्ताअ व यनक़ुसु बिल मुआसी, इताअत से ईमान में इजाफा होता है और गुनाह से ईमान में कमी होती है। आप इस हदीस में फरमाते हो दालिका अदअफुल ईमान, ये ईमान का सबसे कमतरीन दर्जा, अदअफ उलमा जानते हैं इसकी तफ़सीर, सबसे कमतरीन दर्जा है। तो जो बुरा भी महसूस ना करे उसका क्या हाल होगा। हमें वो वाकया हमेशा याद रखना चाहिए जो बनी इसराइल के साथ पेश आया,
मैं सिर्फ उसकी जानिब इशारा करता हूं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शिकार करने से मना कर दिया था कि शिकार तुम नहीं करोगे शनिचर को। कुछ दिन तक लोग रुके रहे, फिर बाद में उन्होंने खीला किया, शनिचर को मना किया था, और जबकि शनिचर एक ही दिन तेजी के साथ मछलियां आती थी, हीला ये किया कि उस दिन बाकायदा तौर पे मछलियां पकड़ के नहीं लाते थे, मुंडेर बांध देते थे, कोई ऐसा वो कर देते थे कि जो मछलियां आ गई वापस ना जाएं, जितनी तेजी के साथ आती थी उतनी तेजी के साथ चली जाती थी। हीला उन्होंने किया, हालांकि ये भी शिकार है, शिकार के लिए कुछ वसाइल अपनाने पड़ते हैं, कुछ असबाब अपनाने पड़ते हैं, एक व्यक्ति नहीं कुछ शिकार कर लेता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या सजा दी उनको, तीन गरोह में लोग बढ़ गए। एक वो जो इस अमल में गिरफ्तार थे, इस मासियत में अल्लाह की इस नाफरमानी में गिरफ्तार थे, और एक वो जो मना करते थे कि भाई ये भी शिकार है, क्यों ऐसा कर रहे हो। और बीच का एक गरोह था जो कहता था हमसे क्या मतलब है, वो भुगतेंगे, वो कर रहे हैं तो वो जानेंगे। अल्लाह का जब अजाब आया तो सिर्फ वही कौम बची जो अमर बिल मारूफ कर रही थी, नहीं मुनकर कर रही थी, इसका फरीदान जान दे रही थी, मारूफ का हुक्म और मुनकर से इज्तनाब का, बचने का, वही महफूज रहे। बकिया को अल्लाह ताला ने क्या बना दिया, सूअर बना दिया, बंदर बना दिया। अल्लाह ने इसी दुनिया में उनको सजा दी। अल्लाह रब्बुल इज्जत के अजाब की मुख्तलिफ सूरतें होती हैं, कोई जरूरी नहीं है कि जो फहाशियों का इर्तिकाब करे वो सूअर आदमी बन जाए, बंदर आदमी बन जाए, किसी और तरीके से अल्लाह ताला उसको सजा देते हैं। और जब अल्लाह ने फरमा दिया कि इन्नल लदीना युहिब्बूना अन तशियल फाहिशतु फिल लदीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरा, जो चाहते ये हैं कि मोमिनों में फहाशी आम हो जाए, उनके लिए दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अजाब है, तो अजाब तो दुनिया में भी झेलना है उनको। और ये क्या कम अजाब है, क्या ऐसे लोग ऐसे अमराज का शिकार हो जाते हैं, ऐसी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं जो ला इलाज कही जाती हैं। हालांकि हर बीमारी का इलाज है, अलिमा मन अलिमा वजहना मन जहिल, जिसको मालूम है मालूम है, जिसको नहीं मालूम नहीं मालूम। दुनिया हैरान है, दुनिया परेशान है, कहते नई नई बीमारियां आ रही हैं, तो ये अपने करतूतों का नतीजा ही तो है। आज 14 फरवरी को जिस तरह से धीगा मुश्ती होती है, और जिस तरह से इंसानियत की रिदा को, इंसानियत की चादर को तार तार इंसान करते हैं, यकीन जानिए हम ऐसे दौर में जी रहे हैं जिसको तरक्की का दौर कहा जाता है, इज्तिहार का दौर कहा जाता है, उलूम व फुनून में माहिरीन का दौर कहा जाता है। इस दौर में ये जो जाहिलियत बरपा की जाती है, जो पुरानी जाहिलियत थी, आज वो लोग आ जाए तो शर्मसार हो जाएंगे। हम जिस परस्ती का है, मर्द की मर्द से शादी, औरत की औरत से शादी, और शादी नहीं तो ऐसे ही काम चलता है। आज लोग क्या करते हैं, 14 फरवरी कहते हैं हम उनकी ईद में नहीं जाते, उनके जश्न में नहीं जाते, वो जो कुछ करते नहीं जाते, हम क्या करते हैं, सिर्फ फूल ही तो भेजते हैं अपने माशूक को, अपनी महबूबा को। गंदगी चाहे आप मुंह भर के कोई खाए, और चाहे गंदगी एक उंगली में, वो गंदगी तो गंदगी है, मुनकर तो मुनकर है। तुम अगर उनकी ईद में नहीं जाते, रक्स सुरूद की महफिल का हिस्सा नहीं बनते, लेकिन तुम ये जो फूल भेजते हो, ये जो कार्ड भेजते हो, ये जो तोहफा और तहाइफ भेजते हो, इसकी वजह से तुम उनमें शामिल हो गए। मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो किसी कौम से, अबू दाऊद की रिवायत हो, सही रिवायत है, जो किसी कौम की मुशाबहत इख्तियार करे तो वो उसी कौम से है। ईसाइयों की मुशाबहत इख्तियार करेंगे, रोमन की मुशाबहत इख्तियार करेंगे, और भी जो आदाउल्लाह हैं, अल्लाह के दुश्मन हैं, उनकी मुशाबहत इख्तियार करेंगे, तो क्या हश्र मोमिनों के साथ होगा, मुसलमानों के साथ होगा, नेकोकारों के साथ होगा? ये तो एक अदना अक्ल का इंसान भी नहीं सोच सकता है, एक अदना अक्ल का इंसान भी नहीं सोच सकता है कि बैठ रहा है वो शराबियों के साथ, जुआरियों के साथ, फहशकारी करने वालों के साथ, मुनकरात में लतपत होने वालों के साथ, और फिर उसके बारे में लोग सोचें कि इसका हश्र सिद्दीकीन के साथ होगा, शोहदा के साथ होगा, सालिहीन के साथ होगा। और अगर कोई दावा ये करे मुनकर करते हुए भी,
तो उसके बारे में ही कहा जाएगा कि इसको या तो बरेली भेज दो, या आगरा भेज दो, या रांची भेज दो। अक्ल से पैदल हो गया इंसान, पागल हो गया है। आदमी की जैसी सोहबत होती है उसकी आदत उसी तरह से बन जाती है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देकर के फरमाया, मसलुल जलीसी सालिह, एक जो नेक आदमी है उसकी हमनशीनी की मिसाल क्या है, जैसे खुशबू बेचने वाला है, इत्र फरोश है, उसके पास बैठोगे तो इत्र की खुशबू से मशामे जा मुअत्तर होंगे, भीनी भीनी खुशबू महसूस होगी। और या उससे खरीद लोगे या वो तोहफे में दे देगा, हर हाल में फायदा ही फायदा है। नहीं तोहफे में दिया और नहीं खरीदा तो कम से कम जब तक उसके साथ बैठे रहे, उसकी हमनशीनी इख्तियार कर रखी, तब तक खुशबू महसूस होती रहेगी। और फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मसलुल जली सिप्ताले, जो बुरा आदमी है, जो बुरा इंसान है, बद किरदार है और बदतीनत है, गुनहगार है, मासियतकार है, उसकी हम नशीनी की मिसाल क्या है, जैसे भट्टी फूकने वाला लोहार या सोनार, उसके पास कोई आदमी बैठेगा तो या तो धुआं जाएगा नाक और मुंह के रास्ते, फेफड़ा उसका खराब हो जाएगा, नहीं बीमार हो जाएगा धुआं, और या कोई चिंगारी उठेगी उसका कपड़ा जला देगी, चिंगारी कपड़ा जला देगी, या धुआं उसके फेफड़े में जाएगा, हर हाल में उसके लिए हिलाकत ही हिलाकत है, बर्बादी ही बर्बादी है, खराबी ही खराबी है। कितनी प्यारी मिसाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। इससे हम अपनी जो जिंदगी है चंद रोजा दुनिया की, इस पर गौर करें, फिक्र करें कि हम किसकी हम नशीनी अपनाए हुए हैं। हमारा उठना बैठना, हमारी नशस्तों बर्खास्त, हमारा चलना फिरना, हमारी सोहबत किसके साथ है आखिर। तो खुद ही आदमी फैसला कर लेगा कि जिसके साथ बैठते हैं, अल्लाह ने करे, अल्लाह ने करे अगर तौबा की तौफीक नहीं हुई तो कहीं इसी के साथ हश्र ना हो जाए। ये 14 फरवरी जो योम मोहब्बत है, योम आशिका है, अदना फूल देना भी उनकी हमनवाई है, और उनके साथ हश्र हो जाए इसका खतरा है कल कयामत के दिन। इसलिए भी हमें आपको और खुसन नौजवानों को बचना चाहिए। लोग कहते हैं छोटी चीज है, मोहब्बत का इजहार हो जाए, मोहब्बत के इजहार के लिए तो 365 दिन पड़े हुए हैं ना, यही दिन क्यों? बीवी से मोहब्बत अगर वाकई जायज मोहब्बत है तो, नाजायज मोहब्बत की तो कोई गुंजाइश नहीं है शरीयत में। जायज मोहब्बत है, बीवी से मोहब्बत है, आप आइए ना ऑफिस से, दफ्तर से, काम काज से मुस्कुरा के मिलिए, मोहब्बत आमेज गुफ्तगु कीजिए, प्यार की बातें कीजिए। शरीयत को भी ये चीज मतलूब है ना कि दिल मिलेंगे, नस्लें अच्छी हो जाएंगी, मियां बीवी के दरमियान अगर उल्फत व मोहब्बत का ताल्लुक हो तो उनकी गोद में जो नस्ल परवरिश पाएगी इंशाल्लाह उसके अंदर वो आसार जरूर होंगे। तो मोहब्बत के लिए दिन खास करना कि 14 फरवरी पूरे साल लड़ते रहे, पूरे साल लड़ते रहे। जब देखो तो बेगम भी मुंह फुलाए हुए हैं और शौहर नामदार भी, ऐसा लगता है कि तलवार और तीर और तफंग के साथ घर में दाखिल हो रहे हैं। ये गिरो वो तोड़ो वो फोड़ो, जरा भी मिसाज के खिलाफ कोई बात हो जाए तो। लेकिन 14 फरवरी आई तो अरे सा, ये लो मोहब्बत के फूल हैं, ये मोहब्बत का लिफाफा है, ये मोहब्बत का तोहफा है। वो औरत यकीनन अगर अक्लमंद होगी तो ऐसे तोहफे को ऐसे शौहर के मुंह पे मार देगी। और जो शौहर नहीं है सिर्फ आशिक है, उसका हाल तो और बुरा है, दुनिया में भी लानत और आखिरत में भी वो लानती है। कि 14 तारीख को उसने खास किया, 14 फरवरी को रोमन की मुशाबहत, बुत परस्तों की मुशाबहत, ईसाइयों की मुशाबहत और उस बद किरदार राहिब की मुशाबहत कि जिसने 14 फरवरी को बदकिरदारी की थी। अकलमंदी की बात है मेरे भाई, यकीन जानिए ये शब रोज ऐसे ही आते जाते रहेंगे, लेकिन एक एक लम्हे का, एक एक दिन का, एक एक रात का हिसाब अल्लाह के हमें देना होगा। आज फोहाशी के लिए ये स्मार्ट मोबाइल आ गया है, पहले लोग फिल्में देखने जाते थे सिनेमा हॉल में, अब तो हर जेब में फिल्म मौजूद है और जो चाहे आदमी देखे। ये तन्हाई की के जो गुनाह है ना, ऐसा मत सोचिए कि हम तन्हाई में बैठ करके कोई अमल कर रहे हैं, अल्लाह तो देख रहा है ना, अल्लाह देख रहा है और रिकॉर्ड सब कुछ हो रहा है।
ये जिस मोबाइल में सारी चीजें मौजूद हैं, यही इस बात की दलील है कि इंसानी जहन और इंसानी हाथों की बनाई हुई एक मशीन अगर हमारे चलने फिरने को, हमारी गुफ्तार को, हमारे किरदार को, हमारी आवाज को और जो कुछ हम अमल करते हैं उसको रिकॉर्ड ये मशीन कर सकती है, तो अल्लाह की मशीन कितनी पावरफुल है एक एक चीज का। और किरामर कातिबीन जो दाएं बाएं मौजूद हैं ये तो रिकॉर्ड कर ही रहे हैं, लेकिन ये बहुत बड़ी दलील आ गई है कि सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है। और आज हम उंगली के इशारे से जो चाहते हैं सुनते हैं, कल वहां उंगली को भी जहमत उठाने की जरूरत नहीं, वो ये रिकॉर्ड खुद ब खुद बचने लगेगा, वहां खुद ब खुद इंसान के सामने इंसान की बदकिरदारियां आ जाएंगी, बदअमालियां आ जाएंगी, फहाशियां आ जाएंगी, मुनकरात आ जाएंगी, फिर कोई मफर नहीं, बचने की कोई राह उस वक्त मिलेगी नहीं। इसलिए मेरे भाई नौजवान भाइयों, खुसूसन मैं नौजवानों से खिताब करता हूं कि न ये दिन मनाइए न कोई ऐसा दिन मनाइए जिस दिन को मनाने के बाद यहां भी रुसवाई हो और आखिरत में भी। अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह ताला हमें तमाम फहाशियों से, तमाम बदअमालियों से, तमाम बदकिरदारियों से माउन महफूज रखे। और हमारे वो नौजवान जो गुमराही का शिकार है, 14 फरवरी को योम आशिका मनाते हैं, योम मोहब्बत मनाते हैं, योम इश्क मनाते हैं, अल्लाह ताला उनको सिरात मुस्तकीम पर गामजन फरमाए, उनको अक्ल सलीम अता फरमाए, अल्लाह हमारी आपकी इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला ये मुल्क हमारा प्यारा मुल्क है, इस वतन में हमें अमन अमान की जिंदगी अता फरमा, अल्लाह में जो बीमार को शिफा अता फरमा, अल्लाह मारे भाई जो कर्जदार हैं अल्लाह कोई आसान सी सबील पैदा फरमा दे, उनका कर्ज दूर हो जाए। अल्लाह मारे मुसलमान भाई जो दुनिया के किसी खिते परेशान हाल हैं, अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमा। अल्लाह में जिनके वालदे या वालदे में से कोई एक जिनकी वफात हो चुकी है, अल्लाह उनकी बाल बाल मगफरत फरमा। अल्लाह में जिनकी वालदे या वालदे में से कोई एक जो हयात है, अल्लाह में तौफीक अता फरमा उनकी खिदमत करके, उनकी इताअत करके तेरी रिजा हासिल करने। अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस तरह हम यहाँ इकट्ठा हैं, हमें तौफीक अता फरमा कि हम ईमान के साथ तेरी रिजा हासिल करके जन्नत में भी इकट्ठा हो जाएं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें जालिमों के जुल्म और सितम से मामून महफूज फरमा दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अमन अमान की जिंदगी अता फरमा, हमारे ईमान की, हमारी इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा। अल्लाह तमाम मुनकरात से हमें मामून महफूज फरमा दे। आमीन। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا ربكم وادعوه يستجب لكم